असल वरम्बर वाले वर्क अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के फजल से हम क़रीम की एक बहुत ही आप लें जामे और गौर मज़बूर करने वाली सूरत, सूरतुल इस पर कुछ बात करेंगे जी बिल्कुल माशाल्लाह। ये सूरत छोटी जरूर है आयत कम है लेकिन अपने अंदर बहुत गहरे माने रखती है ख़ासतौर पे जो हमारी जिम्मेदारियां हैं और इबादत की रूह क्या है उस हवाले से तो बहुत अहम है तो आज इनशा हमारी कोशिश यही होगी कि इस मुबारक सूरत की आयत को एक एक करके देखें उनके पैगाम को समझें और यह भी देखें के आज के दौर में हमारे लिए में क्या रहनुमाई है बिस्मिल्लाम पहली आयत है अराबुदीन क्या आपने उस शख्स को देखा जो जजाओ सजा को झुठलाता है सुबह अल्लाह सवाल से आगाज हो रहा है और वो भी इतना गहरा जी ये सवाल ये अंदाज़ जो है ना बड़ा तवज्जो दिलाने वाला है यहाँ दीन से मुराद अक्सर मुफसरीन ने जैसे तफसीर इब्नी कसीर में भी आता है जजा लिया है क़यामत का दिन अच्छा तो अल्लाह ताली गोया नबी करीम सल वसम से और हर पढ़ने वाले से पूछ रहे हैं कि भाई तुमने कभी गौर किया उस शख्स की हालत पर उसके किरदार पर जो इस बुनियादी अकीदे का ही मुनकर है और ये इनकार देखें सिर्फ जबान से नहीं होता असल में ये अमली इनकार भी हो सकता है यानी उसके काम उसका रवैया ऐसा हो कि लगे उसे आखरत की कोई फिक्र ही नहीं है यानी अमल से जाहिर हो रहा हो कि वो परवाह नहीं करता बिल्कुल अमल तस्दीक ना कर रहा हो उसकी अच्छा और ये बात अहम क्यों है कि आगाज ही इस अकीदे से हो रहा है बहुत अहम सवाल है देखें जजाओ सजा का अकीदा जो है ना यही तो इंसान के पूरे अखलाकी निज़ाम की बुनियाद है सही। जब यही अकीदा कमजोर पड़ जाए या दिल से निकल जाए तो फिर इंसान के लिए गलत काम करना हक मारना ये सब आसान हो जाता है उसे रोकने वाली चीज क्या रह जाती है फिर कोई डर खौफ नहीं रहता जे ना का खौफ ना हिसाब का डर इसीलिए देखे फौरन अगली आयत में इस इनकार का अमली नतीजा बताया गया है बिल्कुल फौरन ही अगली आयत आती है तो ये वही है जो यतीम को धक्के कैसा बरा रास्त जोड़ा है सबसे कमजोर फर्द यतीम उसके साथ सलूक में और ये जो है इसका मतलब सिर्फ धक्का देना ही है या कुछ और भी नहीं ये सिर्फ फिजिकल धक्का देना नहीं है मुफसरीन कहते हैं इसमें सब कुछ आ जाता है सख्ती से बात करना झड़क देना हिकारत से देखना उसका हक दबा लेना उसकी जरूरत पूरी ना करना उसकी दिल करना। हम्म। यानी जिस दिल में आख़रत का यकीन नहीं ना वहाँ से रहम हमदर्दी ये चीजें गोया उठ जाती हैं और सबसे पहले जद में वो आता है जो सबसे ज्यादा मोहताज है हमदर्दी का यानी ईमान की कमजोरी या इनकार फौरन अखलाक पे असर डालता है बिल्कुल फौरन और फिर अगली निशानी भी ऐसी है वला याहुद अला तो मिस और मिस्किन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता जी अब यहाँ भी देखें दो बातें हैं एक तो ये कि खुद नहीं खिलाता यानी खुद बख़ील है संगदिल है ठीक लेकिन उससे भी आगे बढ़कर बात है ला याहुद्दू की यानी दूसरों को भी नहीं कहता कि भाई इन गरीबों का ख्याल करो इनको खाना खिलाओ अच्छा ये तो और भी गहरी बात हो गई जी मतलब ना खुद नेकी कर रहा है ना माशरे में नेकी का माहौल बनाने में दिलचस्पी रखता है उसके दिल में कोई दर्द ही नहीं है मिसकिनों के लिए कि वो उनकी खातिर कुछ बोले या लोगों को तवज्जो दिलाए तो, ये तो सिर्फ कंजूसी नहीं रही ये तो एक तरह से बेहिसी हो गई कि मुझे क्या लगे वाली बात बिल्कुल बिल्कुल खैर से मुकम्मल लाता की कि भाई मैं ठीक हूँ दुनिया जाए भाड़ में ये वही जहनीय है जो आखिरत के इनकार से पैदा होती है इस्लाम ने मसाकीन के हकूक पर कितना जोर दिया है बेशक अच्छा अब सूरत का रुख थोड़ा बदलता है एक दूसरे ग्रोह की तरफ और ये बात शायद पहले से भी ज्यादा चौंकाने वाली है बस हलाकत है उन नमाजियों के लिए या नमाजियों के लिए हलाकत की वईद ये कैसे जी यह आयत वाकई दिल को हिला देती है वईल का लफ्ज जो है ना अरबी में तबाही बर्बादी शदीद अज़ाब के लिए आता है और बाज़ह इसे जहन्नुम की एक वादी भी कहा गया है अस्तफ़िरल्ला अस्त तो यहाँ नमाजियों की एक ख़ास कस्म के लिए ये वईद है इससे पता चलता है कि सिर्फ़ नमाज पढ़ लेना वो ज़ाहरी हरक़त कर लेना ये काफ़ी नहीं है असल चीज़ नमाज की रूह है उसके तकाज़े हैं तो ये कौन से नमाजी हैं जिनके लिए ये वईद है इसका जवाब फौरन अगली आयत में आ रहा है अल्लादीन हम अन सलात हिम वो जो अपनी नमाज से गाफिल है साहून गाफिल इसका क्या मतलब है मतलब नमाज में कुछ भूल जाना देखिए सहू का लफ्जी मतलब तो भूलना या गफलत बरतना ही है लेकिन यहाँ मुफसरीन ने खास तौर पर इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्ला ने इसकी बहुत वसी तशरी की है अन अनसलातम साहून में कई चीजें शामिल हो सकती हैं मसलन मसलन एक तो नमाज को उसके वक्त से टाल देना देर करके पढ़ना मामूल बना लेना या कभी पढ़ ली कभी छोड़ दी हम्म फिर नमाज के अरकान ठीक से अदा न करना इतमान से ना पढ़ना जल्दी जल्दी बस फॉर्मेलिटी पूरी कर दी ठीक और नमाज में ध्यान ही नहीं है दिल हाजिर नहीं खुशू नहीं पता नहीं कहाँ ख्यालों में गुम है ये भी सहू है अच्छा और ये भी कि नमाज में क्या पढ़ रहे हैं अल्लाह से क्या कह रहे हैं इसका कोई शौर ही नहीं बस रटे रटाए अल्फ़ाज दोहरा दिए और एक बहुत अहम बात जो मुफसरीन ने कही वो ये कि नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन उस नमाज का असर उनकी ज़िंदगी पर नज़र नहीं आ रहा वो गुनाहों से बुराइयों से बेहयाई से बाज नहीं आ रहे हालांकि कुरान कहता है इन्ना सौलाता तनहा अनिलफाशाए वलमुनकर तो अगर नमाज ये काम नहीं कर रही तो ये भी नमाज से गफलत की एक शक्ल है अल्लाह अकबर यानी साहून का दायरा तो बहुत वसी है ये सिर्फ नमाज के अंदर की भूल चूक नहीं बल्कि नमाज के पूरे मामले में लापरवाही वक्त तरीका ध्यान मकसद असरात सब शामिल है उसमें जी बिल्कुल ये नमाज को एक बोझ समझकर उतारने वाली कैफियत है अल्लाह से ताल्लुक और मोहब्बत वाली बात नहीं है अल्लाह हमें ऐसी गफलत से अपनी पनाह में रखे आमीन, आमीन। अच्छा फिर उन नमाजियों की एक और सिफत भी बताई गई अल्लादीन जो दिखावा करते हैं रियाकारी यानी नेक अमल यहाँ खास तौर पर नमाज का लेकर है तो नमाज या कोई भी नेकी वो अल्लाह के लिए नहीं कर रहे वो लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं ताकि लोग क्या कहें हाँ ताकि लोग कहें कि भाई ये तो बड़े नेक हैं, बड़े नमाजी हैं, बड़े परहेजगार हैं इनकी तारीफ हो वाह वाह हो या कोई दुनिया फायदा मिल जाए कोई इज्जत मिल जाए मकसद अल्लाह की रजा नहीं लोगों की खुशनुदी है और ये तो बहुत खतरनाक बात है बहुत ज्यादा नबी करीम सल वसल्म ने इसे शिरक के असगर कहा है छोटा शिरक ये अमल को ऐसे खा जाती है जैसे दीमक लकड़ी को अल्लाह ताला तो दिलों को देखते है ना उसे तो इखलास चाहिए ये नुमाइश उसके यहाँ किसी काम की नहीं अल्लाह अकबर मतलब इंसान नमाज जैसी इबादत भी करे और ठीक ना होने की वजह से उल्टा गुनागार हो जाए इस अच्छा ये जो गफलत साहून और रियाकारी है क्या इनका आपस में भी कोई ताल्लुक है जी लगता तो यही है जो शख्स नमाज से गाफिल है ना जिसके दिल में नमाज की असल अहमियत और मकसद ही नहीं है उसके लिए दिखावा करना ज्यादा आसान हो जाता है कैसे क्योंकि जब अल्लाह की याद उसके रिज़ा ये मकसद ही पीछे चला गया तो फिर दूसरे मकासद सामने आ जाते हैं लोगों की तारीफ अपनी नेक नामी तो वो नमाज को बस एक समाजी काम समझ के या अपनी शहरत के लिए इस्तेमाल करने लगता है सही बात समझ में आती है और फिर देखें इस सूरत की आखिरी आयत वो उन लोगों की एक और पहचान बता रही है वह यम नाउन और वो मामूली जरूरत की चीजें देने से भी गुरेज करते हैं माउन, इससे क्या मुराद है? माउन का लफ्ज बड़ा दिलचस्प और जामे है आम तौर पर इसका मतलब लिया जाता है वो छोटी मोटी घरेलू इस्तेमाल की चीजें जो पड़ोसी या जानने वाले एक दूसरे से मांग लेते हैं ना आरीतन जैसे जैसे कोई बर्तन मांग लिया या थोड़ा नमक खत्म हो गया वो मांग लिया पानी या पुराने जमाने में आग जलाने के लिए अंगारा मांग लेते थे या कोई औजार कोई छोटी मोटी मदद ये सब माउन में आता है अच्छा बाज मुफसरीन ने इसमें जकआत को भी शामिल किया है लेकिन ज्यादा मशहूर माना वही रोजमर्रा की छोटी चीजें हैं तो मतलब यह हुआ कि जिन लोगों की नमाजों में वो गफलत और रियाकारी है ना वो दिल के इतने तंग इतने बख़ील हो जाते हैं कि किसी को इतनी मामूली सी चीज देते हुए भी उनकी जान जाती है सुबह अल्लाह यानी बात शुरू हुई थी आखरत के इनकार से जी फिर यतीम को दत्कारना मिसकीन की फिक्र ना करना फिर नमाजों से गफलत रियाकारी और इंतहा यह कि बिल्कुल मामूली सी चीज देने से भी इनकार यह तो मतलब किरदार के पूरे बिगाड़ की तस्वीर खेल दी गई है बिल्कुल यही इस सूरत की खूबसूरती और जामियत है ये कितने वाज तौर पर बता रही है कि दीन सिर्फ चंद अदों या सिर्फ इबादात का नाम नहीं है ये एक पूरा पैकेज है हुकूक अल्लाह और इबाद ये दोनों जुड़े हुए हैं अलग अलग नहीं है जी अलग अलग नहीं है अगर कोई नमाज तो पढ़ रहा है लेकिन दिल गाफिल है नीयत में फतूर है दिखावा है तो लाजमी लाजमी उसका असर उसके अखलाक पर उसके रवैये पर खास तौर पर दूसरों के हकूक के मामले में पड़ेगा वो बकील भी होगा बेहिस भी सही और इसी तरह जो सिरे से आखिरत कई मुनकर है उससे आप कैसे उम्मीद रख सकते हैं कि वह यतीमों और मस्किनों का ख्याल रखेगा जजाक वाकई कितनी मुख्तर सूरत है और कितने गहरे सबक है इसमें अगर हम खुलासा करें तो शायद पहली बात यह है कि असल ईमान वो है जो अमल से जाहिर हो खास तौर पर कमज़ोरों के साथ आपके सलूक से बिल्कुल और दूसरी अहम बात यह कि इबादत ख़ास तौर पे नमाज अगर रूह के बग़ैर अदा की जाए यानी गफलत और दिखावे के साथ तो वो सिर्फ बेअसर ही नहीं रहती बल्कि उल्टा वबाल बन सकती हैं अल्लाह की नाराज़गी का सबब असल चीज़ अखलास है अल्लाह का ध्यान है और ये कि इबादत के ज़रिए हम अपने अखलाक सुनवाए अपने अंदर हमदर्दी पैदा करें और अल्लाह के बंदों के हकूक अदा करें यहाँ वाकई हम सब के लिए सोचने का मुकाम है बहुत गहरी बात है क्या क्या हमारी नमाजें हमारी इबादतें वाकई हमारे अंदर वो असर पैदा कर रही हैं जो अल्लाह चाहता है जी क्या वो हमें बुराइयों से रोक रही हैं क्या हमारे दिलों में दूसरों के लिए खासतौर पर जो ज़रूरतमंद हैं उनके लिए नरमी हमदर्दी पैदा हो रही है या कहीं हम भी उन मुसलिन में तो नहीं आ रहे जिनके लिए वैल की वहीद है ये सवाल हम में से हर एक को अपने आप से ज़रूर पूछना चाहिए रोज़ पूछना चाहिए अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम अपनी इबादतों को समझें उनकी रूह को पाएं पूरे अखलास और ध्यान से अदा करें और उनके ज़रिए अपनी ज़िंदियाँ बेहतर बनाए हुकुक़ुल्ला भी अदा करें और हुकुल इबाद भी अल्लाह हमें रियाकारी से बचाए हर किस्म की गफ़लत से बचाए आमीन আমিন সুম আমিন জাযাক আল্লাহ খায়রা খুবই মুফিদ গফতগু রই উমিদ হ্যায় কে জো আব আপ শুন রহে হ্যায় উনে ভি ইস সূরত কে পেগাম পর ইসকি গহরাই পর গোর করনে কা মৌকা মিলেগা আল্লাহ তাআলা হাম সব কো কুরআন পাক কো সহি মানো মে سمجھনে অর উস পর আমল পেরা হোনে কি তৌফীক عطا فرمায়ে আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু ওয়া আলাইকুমুস সালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আল্লাহ হাফেজ আল্লাহ হাফেজ